हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि फ़ोन पर बात करते समय कभी आवाज़ आती नहीं है या फिर कभी आवाज़ जाती नहीं है, बार बार फ़ोन मिलाना पड़ता है। तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है। अब थोड़ा नीचे आकर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और गाइस, ऐसा करने से आपका कोई नंबर भी डिलीट नहीं होगा। तो इतना कर लेने के बाद वापस आना है होम स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो डॉलर वाला ऐप है फ़ोन वाला, इस ऐप पर टच करके रखना है कुछ सेकंड के लिए, लॉन्ग प्रेस करना है। तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर आ जाएंगे। फिर यहाँ से स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा कर सकते हैं। तो गाइस, इतना जैसे ही आप कर लेते हैं, अब अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। रीस्टार्ट कैसे करेंगे तो देखिए, जो मोबाइल का पावर बटन है इसे आपको दबा कर रखना है। जैसे ही दबा कर रखेंगे तो यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। और फिर से जैसे ही क्लिक कर देंगे, फ़ोन अपने आप ही बंद होकर चालू हो जाएगा और इससे कुछ डिलीट भी नहीं होता है और जो प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी। फिर आप कॉल पर बात कर सकते हैं। तो गाइस, कभी कभी नेटवर्क सही न रहने के कारण भी ऐसा होता है, तो वो सब सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।